आज का मोटिवेशन कोट जो आपको ऊर्जावान बनाएगा, चेहरे पर मुस्कान लेकर आएगा। और माँ तेरे पसीने की हर बूंद को बहुत चमकाऊंगा, सपने बड़े देखना माँ, तो ऐसे शेर शेरनी करके दिखलाएगा। सुनिएगा, मैं हर राह को मेहनत से सजा दूंगा, मेरे हौसलों में कितना दम है वो मंजिल को भी दिखा दूंगा। क्या दोस्तों, सीधा चैलेंज है भाई साहब। मैं हर राह को मेहनत से सजा दूंगा, मेरे हौसलों में कितना दम है वो मंजिल को भी मैं बता दूंगा। मंजिल तो चिंता मत कर, मैं तुझसे मिलने आऊंगा, अपने हौसलों के दम पर मैं तुझसे मिलने के लिए आऊंगा। ठीक है।